योगः कर्मसु कौशलम्। डॉक्टर जयेंद्र सिंह जाधव इसे प्रोफेसर डिपार्टमेंट ऑफ द कॉमर्स गुजरात कॉलेज अहमदाबाद। ही इज द एकेडमिशियन एज वेल एज एडमिनिस्ट्रेटर एंड फ्लो लॉस स्पीकर्स। ही हैज बीन सर्व एज ए हेड ऑफ अंडर ग्रेजुएट डिपार्टमेंट सिंस 2016 इन गुजरात कॉलेज। ऑन द स्पेशल ड्यूटी ही हैज सर्व्ड हिज ड्यूटी इन मिशन नैक। अलॉन्ग विद दैट ही इज appointed in the task force national education policy by state level for the implementation. He has also served as a young president in the of teacher association of Gujarat University Commerce and Management Teachers Association. He was conferred with National Talent Research Award 2018-19 by Indian Accounting Association. Along with that, he is also honored with the Dr. APJ Abdul Kalam Vedant Excellence Award 2020 by Vedant Foundation, organized by Gujarat. So, welcome the sir. Kindly proceed your lectures today. First of all, I would like to welcome all of you in this short-term course on national education policy. I would like to congratulate all of you that you have shown your keen interest to understand this policy. We have lakhs of teachers in the country. Out of them, you are a special one that you want to understand something about National Education Policy 2020. So first of all, I would like to congratulate all of you, and I would like to, I am very much thankful to HRDC Gujarat University also, who have provided this opportunity to all of us. Today, I'll share some of my thoughts regarding national education policy with a special reference to curriculum design. Friends, as we know, Government of India has declared national education policy, we can say that new national education policy, on 29th of July 2020. First of all, I would like to request all of you, my lecture would be bilingual in Hindi and English, right? So I'll use some of the sentences or words in Hindi and some of the sentences in English so that everyone can understand. Second thing, I would like to request all of you, please start your camera. Because when we are joining in an online meeting and we are not starting a camera, it means we are not interested in it or we don't want to justify it. So, because as a teacher, as you all are teacher, right, it is very difficult to speak on this, you know, virtual wall, in front of this virtual wall. Now I can see sparkling faces of Jadhav sir, Das madam, Patil sir, and I am very much happy how Meera ji is smiling, how Ravi Kiran ji has sit over there, Ritika is also over there, right? So as a teacher, I would like to see all the faces, sparkling faces of all the faculty members. As a guru, I offer my vandan to all of you as we are doing a duty. Thank you, sir, and vandan to you also. Thank you. So it is my duty as well. So national education policy, I'll share some of the issues related policies, challenges, and how we can implement it. The first question, as I am in the task force of Government of Gujarat, the people are asking, sir, when we are going to implement this policy. Actually, the policy is already implemented. WhatsApp University always sends a message to us. Okay, today, Government of India Cabinet has passed every day. WhatsApp passed national education policy in a cabinet. We get different messages in WhatsApp. So, उसके लिए प्रत्यक्ष ज्ञान हमारा क्या है, real क्या है, वो समझने के लिए ये बहुत अच्छा प्रयास HRDC के द्वारा किया गया है. तो national education policy implement की शुरुआत हो चुकी है. As when Government of India on 29th of July 2020 Government of India has declared this policy. At that time, the name of the department, name of our department was Human Resource Development, HRD Ministry, right? We know that we were in Ministry of HRD since 1964.
Now, with this policy, we have changed the name. What is our name now? It is not Ministry of HRD. Now, Ministry of HRD has become Ministry of Education. So, now it was the first recommendation of this policy. We have to change the name from HRD to Ministry of Education. Because education does not provide human resource only. There are so many possibilities in education. As our Upanishad says, Sa Vidyaya Vimuktaye. So, Vidya means what? Education means what? Whatever liberates us, right? It is limitless. It is an ocean of knowledge. So, we can't bound it up to human resource. Right? Or human to ek aisa resource hai ki duniya ke jitne bhi achche resource hai, wo saath mein mila sakta hai. To human ko keval ek matra resource ke roop mein dekhna, wo achha nahi hai, usme galti hai. उसको कंप्लीट करने के लिए टू मेक इट परफेक्ट नाउ मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट हैज बिकम मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन फ्रॉम दैट डे ओनली आवर एट द टाइम आवर एजुकेशन मिनिस्टर वाज मिस्टर पोखरियाल एंड डॉक्टर पोखरियाल डिक्लेयर्ड दैट फ्रॉम टुडे ऑनवर्ड्स अप टू 2035 ये पॉलिसी है ट्रांसफॉर्मेटिव प्रोसेस है 34 साल के बाद ये पॉलिसी आई है आफ्टर 34 इयर्स तो उसमें ऐसा नहीं हो सकता कि जैसे प्रधानमंत्री कुछ लोगों को कुछ टीचर्स को ऐसा लगता है कि कल प्रधानमंत्री रात 5 बजे आएंगे और फिर बोलेंगे कि कल से अब नई एजुकेशन पॉलिसी लागू हो जाएगी पुरानी जो है जैसे 500 और 1000 के नोट जो है वो रद्द किए गए ऐसे पुराने रद्द और नए लागू ऐसे इसमें नहीं होगा बिकॉज इट्स अ प्रोसेस इट्स अ ट्रांसफॉर्मेशन इसलिए अभी से हम लागू कर दिए तो धीरे धीरे करके स्टेप बाय स्टेप अप टू 2035 वी आर गोइंग टू इंप्लीमेंट दिस पॉलिसी सो वी हैव इंप्लीमेंटेशन प्लान फॉर 15 इयर्स इट्स अ लॉन्ग पीरियड राइट और उसका रिजल्ट कब तक मिलने वाला है अप टू 2050 2050 तक हमको इसका रिजल्ट मिलने वाला है सो बहुत अच्छी पॉलिसी बनी है कंसल्टेटिव प्रोसेस के अंत में इस पॉलिसी की विशेषता क्या है उसके बारे में दो चार चीजें आपके सामने रखना चाहता हूँ इट इज माई हम्बल सजेशन रिगार्डिंग हाउ दिस पॉलिसी इज डिफरेंट देन अदर पॉलिसीज ऑफ इंडिया फर्स्ट ऑफ ऑल ये पॉलिसी जो जब हम स्वतंत्रता के बाद की बात करते हैं राइट आफ्टर इंडिपेंडेंस तो कितने प्रयास हमारी शिक्षा व्यवस्था को सुदृढ़ बनाने के लिए किए गए उसमें पहले जब हम 1947 में when we got an independence, उस समय पहले 1948 में एक राधा कृष्णन कमीशन आया आप सब जानते हैं 1948 में डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी की अध्यक्षता में इस कमीशन की रचना की गई सो इस कमीशन का मुख्य उद्देश्य जो है द ऑब्जेक्टिव ऑफ दिस कमीशन वाज टू प्रमोट हायर एजुकेशन इन इंडिया सो इट वाज डेडिकेटेड टू हायर एजुकेशन राइट तो हायर एजुकेशन के लिए राधा कृष्णन कमीशन की जो अनुशंसाएं हैं जिसको हम रिकमेंडेशंस कहते हैं इट इज हम कह सकते हैं एक्स्ट्राऑर्डिनरी उन्होंने वर्क किया उस समय और राधाकृष्णन जी ने बहुत अच्छी रिकमेंडेशन हमको राधाकृष्णन कमीशन के रिपोर्ट में 1949 में दी लेकिन उसकी मर्यादा ये थी कि केवल हायर एजुकेशन के रिलेटेड उन्होंने विचार किया था प्राइमरी भी नहीं सेकेंडरी एजुकेशन भी नहीं अब हम स्वतंत्र हो गए 1947 में तो तुरंत जो विचार होना था वो स्वतंत्र का अर्थ क्या है आज हम आजादी के 75 साल मना रहे हैं आजादी का अमृत महोत्सव स्वतंत्र शब्द में ही आता है कि अपना तंत्र स्वतंत्र अपना पुलिस तंत्र अपना न्याय तंत्र अपना प्रशासनिक तंत्र सब कुछ अपना माना कि अपना शिक्षा तंत्र तो सभी तंत्र अपने होने चाहिए क्या शिक्षा व्यवस्था में जो तंत्र अभी चल रहा है वो अपना है या नहीं मैं आपसे उत्तर नहीं मांगता आप विचार कीजिए आप कमेंट पे लिख सकते हैं और आप विचार करके इस पॉलिसी को पढ़िए और फिर बताइए कि पुरानी जो हमारी पॉलिसीज है उसमें क्या क्या अपने तंत्र के लिए स्वतंत्र के लिए नेशनल एजुकेशन पॉलिसी क्या क्या हमको नए अवसर प्रदान करती है व्हाट आर द अपॉर्चुनिटीज विच इज ऑफर्ड बाय नेशनल एजुकेशन पॉलिसी तो आपको पता चलेगा तो शिक्षा में अपना तंत्र करने के लिए इस पॉलिसी को बनाया गया है तो फिर से पॉइंट पर आता हूँ 1948 का राधा कृष्णन कमीशन के रिकमेंडेशन पर यूजीसी की रचना हुई जिसको हम आज यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन विश्वविद्यालय अनुदान आयोग जिसको हम बोलते हैं उसकी रचना की गई 1956 में रचना हुई उसी अम्ब्रेला में आज तक हम काम कर रहे हैं
अब ये नेशनल एजुकेशन पॉलिसी कहती है कि यूजीसी नहीं रहेगा, उसके स्थान पर हैक ही आएगा, हायर एजुकेशन कमीशन ऑफ इंडिया। क्यों आएगा? तो इसलिए कि यूजीसी सब काम करती है। देखिए, टीचर रिक्रूटमेंट की क्वालिफिकेशन यूजीसी बनाती है, रेगुलेटरी बॉडी भी है, ग्रांट भी यूजीसी देती है, राइट, और जितने भी काम है वो सब यूजीसी ही करती है। तो शिक्षा व्यवस्था के सभी काम करने में हाँ यूजीसी के ऊपर बहुत बड़ा बोझ है, इसीलिए हम जानते हैं कि एफिशिएंसी जो है उसके ऊपर भी पड़ता है। इसलिए अभी यूजीसी के स्थान पर मेरा सर आपको निवेदन माइक रुपया बंद करेंगे, थैंक यू वेरी मच। तो यूजीसी के स्थान पर हम हायर एजुकेशन कमीशन ऑफ इंडिया लाने जा रहे हैं, और उसके अंतर्गत चार अलग अलग वर्टिकल बनाएंगे। मतलब ग्रांट का काम किसी और को देंगे, एक्रेडिटेशन का काम किसी और को देंगे, क्वालिटी कंट्रोल और रेगुलेशन का काम किसी और को देंगे। ऐसे इस कमीशन के अंडर तक चार अलग अलग वर्टिकल बनेंगे और उसके आधार पर काम का विभाजन होगा। यूजीसी नहीं रहेगी, यूजीसी के काम को चार अलग अलग भाग में विभाजित किया जाएगा। यह भी एक रिकमेंडेशन है, यह बीच में बात आई इसलिए मैंने बता दिया। 1948 में राधाकृष्ण कमीशन आया हायर एजुकेशन के लिए, उन्होंने रिकमेंडेशन दिया। उसके बाद 1952 में मुदलियार कमीशन आया। मुदलियार कमीशन ने माध्यमिक शिक्षा में इक्विटी और एक्सेस के रूप में बहुत काम किया, लेकिन वो माध्यमिक शिक्षा के रूप में ही था। बाद में कोठारी कमीशन 1964 में आया, उन्होंने पहले उनको प्राइमरी एजुकेशन को स्ट्रेंथन करने के लिए काम किया गया था, लेकिन प्रोफेसर दलपत सिंह कोठारी वो वॉज अ चेयरमैन ऑफ यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन एट दैट टाइम, तो उन्होंने भी बहुत अच्छी अनुशंसाएं दी, तो उसके आधार पर उनको हायर एजुकेशन का भी काम दिया गया। और उसके आधार पर 1968 में स्वतंत्र भारत की पहली राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई। तो हम आजाद हुए 1947 में और पहली हमारी शिक्षा नीति आती है 1968 में। मैं इतिहास में ज्यादा नहीं जाऊंगा, वरना मैं इतिहास के ऊपर भी 2 घंटे बोल सकता हूँ। यहाँ सब टीचर प्रोफेसर है, सबको पता है कि हम बोलने जाए तो बहुत लंबा भी बोल सकते हैं। और आज तो आप लोग सुन रहे हैं, तो आपका तो बहुत बड़ा रोल है, क्योंकि ये पोस्ट लंच सेशन भी है, इसलिए कई लोगों ने कैमरे बंद रखे, क्योंकि कैमरा सो रहा हो तो हम सो रहे वो नहीं दिखेगा, इसलिए उन्होंने कैमरे बंद रखे थे। तो पोस्ट लंच सेशन में बात करने में थोड़ी आपत्ति तो आती है, लेकिन मैं अपना प्रयास करूंगा कि मैं अच्छे से इसको जस्टिफाई कर पाऊँ। तो ये जो फिर 1968 में पहली पॉलिसी आई, 1986 में दूसरी नेशनल एजुकेशन नेशनल पॉलिसी ऑन एजुकेशन आई, NPE जिसको बोलते हैं, 92 में इसको सुधार हुए। आज तक जिस शिक्षा व्यवस्था में, जिस पॉलिसी में हम थे, वो 10+2+3 जो पॉलिसी का मॉडल है, वो 1986 की पॉलिसी का मॉडल है, उसको 86-92 की पॉलिसी भी बोलते हैं, क्योंकि 86 में पॉलिसी आई जिसका नाम था NPE, नेशनल पॉलिसी ऑन एजुकेशन, और 92 में उसमें सुधार किए गए, इसीलिए उसको 86-92 की पॉलिसी कहते हैं। अभी आप देखिए कि आजाद भारत में कभी हमने प्राइमरी एजुकेशन, सेकेंडरी एजुकेशन, सभी चीज, हायर एजुकेशन सभी को साथ मिलाकर एक साथ काम नहीं किया। बताइए, ऐसे टुकड़े टुकड़े में बात करने से क्या हम जिस जगह हमें पहुंचना है वहां पहुंच पाएंगे? हमारे जो भावी नागरिक जिसको हम बोलते हैं फ्यूचर ग्लोबल सिटीजंस ऑफ इंडिया, उसका निर्माण हम कर पाएंगे क्या? तो इसलिए ये पॉलिसी पहली बार ऐसी है, जैसे हमारे यहाँ उदाहरण है कि बच्चे की सीखने की शुरुआत कब से होती है, तो हम तो कहते हैं कि पहली कक्षा में आता है फिर सीखता है, नहीं ऐसा नहीं है, वो तो गर्भ संस्कार की बात है हमारे यहाँ, तो -9 जन्म से नहीं, उससे पहले -5-6 मंथ से उसकी शुरुआत हो जाती है। जैसे हमारे पास बहुत अच्छा उदाहरण अभिमन्यु का है कि सुभद्रा जी के गर्भ में रहकर अभिमन्यु ने सीखा था, राइट, 7 कोठे का युद्ध। तो ऐसे इस पॉलिसी में भी जन्म से पहले से गर्भ संस्कार से लेकर बच्चा जब तक समाज में जाता है उस तक की चिंता इस पॉलिसी ने की है। आगे गर्भ संस्कार, प्राइमर, उसका चाइल्डहुड कैसे अच्छा हो, उसका चाइल्डहुड का एजुकेशन कैसे अच्छा हो, प्राइमरी एजुकेशन कैसा हो, सेकेंडरी एजुकेशन कैसा हो, हायर सेकेंडरी एजुकेशन कैसा हो, हायर एजुकेशन कैसा हो, और हायर एजुकेशन के बाद जब वो समाज में जाता है तब वो कैसा नागरिक हो, ये पूरी कल्पना इस पॉलिसी में, इसीलिए इस पॉलिसी को मैं होलिस्टिक पॉलिसी कहता हूँ।
क्योंकि आज तक साथ में बैठकर इतना अच्छा काम हमारे यहाँ नहीं हुआ है। तो जैसे मैं जिस विद्यालय में पढ़ता था उस विद्यालय में बहुत अच्छा वाक्य था, दो गेट थे उस विद्यालय में मीरा जी, एक गेट से हम प्रवेश करते थे, उस गेट में लिखा था ज्ञानार्थ प्रवेश, कम टू गेन नॉलेज, ज्ञानार्थ प्रवेश। और दूसरा गेट, बहुत बड़ा विद्यालय था मेरा, 3-4 हजार छात्र उसमें पढ़ते थे, तो बाहर जब निकलते थे तब उस बहुत बड़ा बोर्ड था उसमें लिखा हुआ होता था सेवार्थ प्रस्थान। तो ये ज्ञानार्थ प्रवेश और सेवार्थ प्रस्थान, बच्चा जब समाज में जाता है तो क्यों जाता है, तो इस देश की इस राष्ट्र की सेवा के लिए हमें भावी नागरिक को तैयार करना है, यह शिक्षा का मुख्य उद्देश्य है। स्वामी विवेकानंद ने भी यही बताया है, श्री अरविंद ने भी यही बताया है, सभी ने, गांधी जी ने भी बताया है। तो इसका मूल उद्देश्य यही है कि हम ऐसे नागरिकों का निर्माण करें कि जो मन बुद्धि वचन और कर्म सभी से भारतीय हो और इस राष्ट्र की सेवा में रत हो, ऐसे नागरिकों का निर्माण करना यह सभी का लक्ष्य था। लेकिन इस नीति में पहली बार स्वतंत्र भारत में इस लक्ष्य को उजागर किया गया है, तो यह इसकी पहली विशेषता है। दूसरी विशेषता यह है कि नीतियां हमारे यहाँ बंद कमरे में बनती है, यहाँ गांधीनगर में बैठे बैठे कच्छ डिस्ट्रिक्ट में क्या होगा उसकी चर्चा करता, तो वहां ये होगा वो होगा यहाँ बैठ के मैं सोचता, तो ये नहीं चलेगा क्योंकि वहां ग्रास रूट लेवल पर क्या है वो मुझे नहीं पता। तो इस नीति में 3 लाख से ज्यादा सजेशन दिए गए हैं, इसमें टीचर्स को पूछा है किस टाइप की एजुकेशन पॉलिसी तीसरी सदी में चाहिए, क्या चाहिए, संशोधकों को पूछा है, प्रशासकों को पूछा है, कितने सारे लोग, बहुत लोगों को पूछा है, फार्मर्स को इवन पूछा गया है कि कैसी पॉलिसी चाहिए। और आपको जानकर आश्चर्य होगा कि पहली बार स्वतंत्र भारत में छात्र को पूछा गया है कि आपको कैसी शिक्षा चाहिए। अभी उपनिषद जिसको अंतेवासी कहता है कि जिसके लिए वो इज द मेन स्टेक होल्डर ऑफ एजुकेशन सिस्टम, स्टूडेंट, हम कहते हैं स्टूडेंट सेंट्रिक, लेकिन उस स्टूडेंट को आज तक हमने नहीं पूछा कि आपको कैसी शिक्षा चाहिए। इस पॉलिसी में 50,000 से ज्यादा छात्रों को हमने इन्वॉल्व किया और उनके मार्गदर्शन लिए, उनके सजेशंस लिए और उसको इनकॉर्पोरेट किया है। इसीलिए इट इज हाईली स्टूडेंट सेंट्रिक, इसलिए हम कहते हैं। अब मैं मूल मुद्दे पर आता हूँ, करिकुलम रिलेटेड कई सारी बातें नई पॉलिसी में आई है। तो पहले तो हमारी जो व्यवस्था है वो पूरी बदल जाएगी, 10+2+3 में से हम स्ट्रक्चर में आ जाएंगे, नए स्ट्रक्चर में 5+3+3+4। कई लोग इसमें गलत धारणा करते हैं, अभी 10+2+3 में क्या है कि 10 ईयर्स SSC तक, +2 मीन्स HSC एंड 3 ईयर्स ऑफ हायर एजुकेशन। तो बच्चे को अगर बेसिक हायर एजुकेशन लेना है तो 15 साल पढ़ाई करना है, राइट अर्पिता बहन, कि 10+2+3 इसमें हायर एजुकेशन के 3 साल आ गए। यह नई पॉलिसी में 5+3+3+4 में कहीं हायर एजुकेशन की बात नहीं है, ये 5+3+3+4 है वो स्कूलिंग का बैक है, मतलब ये स्कूल की ही बात है। तो कई लोग ये कहते हैं पिछले 4 है, जैसे 10+2+3 में लास्ट जो 3 है वो FISYTY है, तो वो FISYTY है, ऐसे यहाँ 5+3+3+4 है, तो ये 4 हायर एजुकेशन के है, नहीं है, नहीं है, कई लोग इसमें गलत करी जाते हैं। तो पहले 5 साल कौन से हैं? अभी हम बच्चे को प्राथमिक शिक्षा में पढ़ने के लिए कौन से साल से एडमिशन देते हैं बताइए। कुछ राज्यों में 6, जैसे RTE एक्ट कहता है, राइट टू एजुकेशन एक्ट कहता है 6+ को पहले सप्ताह में बिठाया है, 6+ को, यस देवनाथ जी ने, 6 ही होगा, यस पहले 5 था सर, अभी 6 हो गया, नहीं, हाँ पिताजी उसी बात कर रहे हैं, कई राज्यों में 6+ है, RTE एक्ट कहता है, लेकिन गुजरात में सब व्याज भी चलता है, थोड़ा व्याज भी करो ने, वो कही आपने गुजरात में, એટલે આપણે વ્યાજ ભી રાખ્યો કે ફાઈવ ને અમે આપીશું। હવે પાછું નેશનલ એજ્યુકેશન પોલિસી માં, અગેન નેશનલ એજ્યુકેશન પોલિસી માં 6+ કો હમ એડમિશન દેંગે। અભી બચ્ચા 12 સાલ સ્કૂલિંગ કરતા હે, રાઈટ, 10+2 12 સાલ હમારે સ્કૂલિંગ કે, ઉસમે સ્કૂલિંગ મે પહેલી કક્ષા મે આકર ઉસકી સ્કૂલિંગ શરૂ હોતી હે। અભી ઇસ પોલિસી મે માઇનસ ગયે હે, નીચે 3 ગયે, मतलब जो बाल मंदिर की शिशु की शिक्षा है जिसको हम बाल मंदिर बोलते हैं, KG बोलते हैं, शिशु वाटिका बोलते हैं, उसके 3 साल की शिक्षा का समावेश इसमें किया गया है। तो पहले 3 साल की शिक्षा
प्लस स्टैंडर्ड फर्स्ट एंड सेकेंड, फिर 5 साल का पहला ब्रैकेट, मतलब नर्सरी जूनियर केजी एंड सीनियर केजी, या आप कह लीजिए नर्सरी एलकेजी एंड यूकेजी, अलग अलग नाम से पुकारते हैं। तो ये 3 साल बाल वाटिका के प्लस स्टैंडर्ड फर्स्ट एंड स्टैंडर्ड सेकेंड, ये 5 धोरण का 5 ग्रेड्स का पहला ब्रैकेट है। तो इसको ECE कहा गया है, अर्ली चाइल्डहुड केयर एंड एजुकेशन। तो ये 3 साल जो है पहले वो फॉर्मल एजुकेशन में नहीं थे, तो इसीलिए क्या होता था कि देखिए प्री प्राइमरी प्री स्कूल हो गए, प्री प्राइमरी बहुत सारे प्री स्कूल्स है हमारे, आंगनवाड़ी भी है, लेकिन आंगनवाड़ी तो फिर भी सरकार की योजना है। छोटे छोटे बंगलोज में प्री स्कूल है, उनको बहुत सारा लोड दिया जाता है, और कितना देखिए कि कितना लोड उसको दिया जाता है कि 2000-3000 के पाठ्य पुस्तक उसको केजी में दिए जाते हैं। मैं तो हंसता हूँ कि मैं एमफिल मैंने जब किया तब एमफिल में मेरे पुस्तक 4000 रुपए में सब आ गए, और ये बच्चे केजी में 3000-3000 के पुस्तक पढ़ रहे हैं। तो जैसे बच्चा स्कूल जा रहा है या मजदूर जा रहा है ऐसे पता नहीं चलता। तो ECE को प्ले वे मेथड पे करने के लिए पहले 5 साल का जो बहुत अच्छा ब्रैकेट वहां पे कल्पना बहुत अच्छी है, उसकी बात में ज्यादा नहीं करूंगा क्योंकि वो स्कूल एजुकेशन के रिलेटेड। आगे जो है 5+3, पहले 5 साल ECE प्लस 3 मतलब स्टैंडर्ड 3rd, 4th and 5th उसका एक ब्रैकेट है, फिर अगेन 3 है, 5+3 अगेन 3, इट इज स्टैंडर्ड 6, 7 and 8, एंड अगेन 4 है, वो 4 है स्टैंडर्ड 9, स्टैंडर्ड 10, स्टैंडर्ड 11 एंड स्टैंडर्ड 12। तो ये स्कूल एजुकेशन अभी तक 12 साल का था, वो स्कूल एजुकेशन फॉर्मल स्कूल एजुकेशन आंगनवाड़ी के सहित अभी 15 साल का हो जाएगा। तो अभी सभी बच्चों को 15 साल स्कूल में पढ़ने का मौका मिलेगा। तो आप कहते थे अभी तक कि 12वीं पास करके जो बच्चे आते हैं उसमें कोई दम नहीं होता है, क्योंकि 12 साल वो क्या करते हैं हमको पता ही नहीं। तो अभी वो 15 साल वहां पर पढ़कर हमारे यहाँ आएगा फॉर्मल एजुकेशन लेकर, ये एक बात हो गई। दूसरा, हायर एजुकेशन के स्ट्रक्चर में थोड़े चेंजेस है, उसकी थोड़ी बात करके मैं तुरंत करिकुलम पे आऊंगा। पहला चेंज ये है कि जो हमारे 3 ईयर्स के अभी प्रोग्राम है, कई जगह पे ऑनर्स प्रोग्राम भी है 4 ईयर्स के, तो अभी 3 and 4 दोनों ईयर्स के बैचलर प्रोग्राम हम ऑफर करेंगे, मतलब 3 ईयर्स के भी प्रोग्राम होंगे एंड 4 ईयर्स के भी होंगे। मतलब मुझे BA करना है तो मेरे पास 2 ऑप्शन होंगे, वेदर आई कैन गो फॉर 3 ईयर्स बैचलर्स प्रोग्राम बैचलर ऑफ आर्ट्स, और आई कैन गो फॉर 4 ईयर्स ऑनर्स प्रोग्राम विच इज रिसर्च ओरिएंटेड डिग्री, ऐसा कहा है। महत्वपूर्ण बात ये है यहाँ पे, यहाँ मल्टीपल एंट्री एंड मल्टीपल एग्जिट का ऑप्शन। अभी आप देखिए कि मैं रघुनाथ माने जी की कॉलेज में FY BCom में एडमिशन लेता हूँ सेमेस्टर 1 में, सपोज रघुनाथ जी आपकी कॉलेज में मैंने आज एडमिशन लिया, तो 3 साल मुझे BCom करना है आपके यहाँ। तो पहले साल मैंने परीक्षा दी 2 सेमेस्टर की, मैं पास भी हो गया, लेकिन मेरे सर्कमस्टेंसेस ऐसे हुए कि मैं आगे नहीं पढ़ पाया। आज ड्रॉपआउट की बात करते हैं, ड्रॉपआउट के कई सारे कारण हैं, उसमें लैंग्वेज का भी कारण है, हमारे जो कोर्सेस हैं वो एम्प्लॉयबल नहीं है, हमारे बैचलर कोर्सेस की एम्प्लॉयबिलिटी रेशियो 26% है, केवल 26% मीन्स आउट ऑफ 100। पहले तो हमारा GER कम है, GER पता है ना आपको, ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो, मतलब 18 से 23 ईयर्स के जितने बच्चे पॉपुलेशन में है उसमें से कितने हायर एजुकेशन ले पाते हैं, तो अभी 27 है हमारा, मतलब 100 बच्चे ऐसे हैं कि जिसको हायर एजुकेशन लेना चाहिए, उसकी उम्र है हायर एजुकेशन लेने की, उसमें से केवल 27 बच्चे ही हायर एजुकेशन हमारे यहाँ ले पाते। अमेरिका में वो रेट 50% है, चाइना में 47% है, कोरिया में 48 है, ऐसे सभी विकसित देशों में 50% से अधिक GER है। तो हमारी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी का पहला जो एजेंडा है वो ये है कि GER को बढ़ाओ, GER को ज्यादा करो, ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो अभी 27 बच्चे ही आ रहे हैं सिस्टम में, उससे ज्यादा 50% तक बच्चे सिस्टम में आने चाहिए, हायर एजुकेशन में आने चाहिए। अब ये ड्रॉप आउट बच्चे कितने हैं, तो बहुत लाखों की संख्या में भारत में FY करके छोड़ दिया, SY करके छोड़ दिया, ऐसे बहुत सारे इवन सेमेस्टर 5 पढ़ के छोड़ दिया, ऐसे कई सारे बच्चे बच्चियां आपको मिलेंगे आपके कॉलेज में भी होंगे। आप देखना है FY के आपका इंटेक देखना, फिर SY में आते आते कम हो जाते
लेक्चर टीवाई में तो कितने रहते हैं, उसमें ड्रॉपआउट का भी स्थान है, उसको ध्यान में लेते हुए मल्टीपल एंट्री एंड एग्जिट में अगर कोई बच्चा पहली साल पहला ईयर फर्स्ट ईयर सेमेस्टर वन एंड टू सक्सेसफुली कर देता है तो उसको अगर बाहर निकलना है सिस्टम से तो हम उसको सर्टिफिकेट देंगे। उसकी इच्छा है कि मुझे आगे नहीं पढ़ना है, दैट इट्स ओके, तो उसको हम सर्टिफिकेट देंगे। दो साल पढ़ के निकलता है तो उसको हम डिप्लोमा देंगे, तीन साल पढ़ के निकलता है तो हम उसको बीकॉम जनरल देंगे, और चार साल पढ़ के निकलता है तो उसको हम बीकॉम रिसर्च और बीकॉम ऑनर्स की डिग्री देंगे। तो ये एक बदलाव स्ट्रक्चर में आया, तो ये बहुत महत्वपूर्ण बदलाव है हमारे लिए कि जो बच्चे को बाहर निकलना है सिस्टम, जैसे अमेरिका और सभी देशों में आप देखिए, मैंने कई जगह पे देखा है कि हमारे यहाँ आपके क्लासरूम में देखिए बच्चे का एज ग्रुप है ना, मैंने तो मार्क किया है कि अभी जो बच्चे आपके यहाँ F5 में पढ़ते होंगे तो वो बच्चे का जन्म कौन से ब्रैकेट में होंगे, तो आप देखिए सब आपके अब 2003 से 2004 वाले आएंगे, उसके बीच जिनका जन्म हुआ है वो, तो आपके क्लास में समान एज ग्रुप के बच्चे होंगे, उसमें पीयर लर्निंग इतनी नहीं होगी, क्योंकि भारत में ही ऐसी परंपरा है कि एक साथ पढ़ाई करना। अमेरिका में क्या है, मैंने दो साल पढ़ लिया, डिप्लोमा कर लिया, फिर मैं फील्ड में जाता हूँ, मैं जॉब करके दो साल पढ़ के फिर वापस आता हूँ पढ़ने के लिए, तो अलग अलग एज ग्रुप के बच्चे आपको क्लासरूम में मिलेंगे, उससे पीयर लर्निंग होगा, वातावरण भी अच्छा होगा, और इंडस्ट्री का एक्सपीरियंस लेके वो बच्चा यहाँ आएगा तो वो भी हमारी जरूरत समझेगा और हमें भी समझाएगा कि इंडस्ट्री में कौन कौन सी रिक्वायरमेंट है। आज हमारे बच्चे को वो नहीं पता कि मैं बाहर निकलूंगा तो मुझे कौन कौन सी स्किल चाहिए, और लैक ऑफ स्किल के कारण हमारे बच्चे बहुत एम्प्लॉयबिलिटी से पिछड़ रहे हैं और बेरोजगार की लाइन लगी। तो मुझे लगता है कि ये एक स्टेप बहुत अच्छा स्टेप है कि जिससे बच्चे एक एक करके अगर उसको डिप्लोमा करके, डिप्लोमा की ही जरूरत है तो वो बाहर निकल जाएगा। अभी उसमें हाँ, जिसको भी हाथ खड़ा करना है वो भी कर सकते हैं, लास्ट में हम क्वेश्चन आंसर करने वाले हैं, तो आप पूछ सकते हैं क्वेश्चन, इसके रिलेटेड होना चाहिए, मैंने जो इन्फॉर्मेशन दी है उसके रिलेटेड। उसमें कहीं भी सरकार क्या करेगी वो मैं आपको नहीं बता सकता, इसलिए ऐसा मत पूछिए। मैं ये बता सकता हूँ कि पॉलिसी में ये है और ऐसे होने वाला है, राइट, तो ये आप कृपा करिए और आप रेज कर सकते हैं और आप बाद में हम क्वेश्चन आंसर करेंगे। मूल मुद्दा यहाँ पे ये है कि अभी ये मल्टीपल एंट्री और एग्जिट जो है उसमें तीन साल के कोर्सेज, चार साल के कोर्सेज, फिर आगे जाके आप पूछेंगे मास्टर डिग्री का क्या होगा, तो मास्टर में भी ऐसा है जिसने 4 इयर्स का बैचलर्स किया है उसको 1 साल का मास्टर करना होगा, राइट, तो 4+1=5, और जिसने 3 साल का किया है उसको 3+2=5, ओल्ड जैसे अभी चल रहा है वो, और अच्छी बात यह है कि 4 इयर्स के बाद में ही उसको PhD करने के लिए आप एनरोल कर सकेंगे, MPhil आगे नहीं रहने वाला है, पॉलिसी में क्लियर कहा। तो महत्वपूर्ण बात यह है कि 4 इयर्स के बाद क्या PhD के लिए एलिजिबल है वो, तो आज के बच्चे को आप पूछिए कि 4 साल जिसने किया है 3 इयर्स बैचलर्स प्लस 1 ईयर मास्टर, इज ही वर शी एलिजिबल टू गेट एन एडमिशन इन PhD, तो आप कहेंगे सर उसकी क्या बात करते हैं, MPhil वाले को रिसर्च का आर नहीं आता और वो कैसे कैसे प्रपोजल बना के आते हैं, और हमारे PhD हो गए उनको भी नहीं पता कि रिसर्च कैसे की जाती है, तो आप 4 इयर्स की कहां बात करते हैं। तो अभी ये रिसर्च इंटेंसिव कोर्स हमें बनाना है, कैसे बनाएंगे तो उसकी भी योजना वहां की गई है। अभी हमारे पास जनरल सिस्टम है, मतलब यूनिवर्सिटीज हैं और एफिलिएटेड कॉलेजेस हैं। भारत में अभी 1043 यूनिवर्सिटी है, 1043, और 50,000 से ज्यादा कॉलेजेस एंड स्टैंड अलोन इंस्टीट्यूशन है भारत में। तो अभी इस सिस्टम में ये हो रहा है कि आप देखिए कि सभी को रिसर्च करना है, सभी को टीचिंग भी करना है, सभी को कम्युनिटी एंगेजमेंट भी डालना है, इसलिए जो मूल काम है वो रह जाता है। यूनिवर्सिटीज आजकल एफिलिएटेड कॉलेज बहुत है, देखिए हमारी यूनिवर्सिटी में 300 से अधिक एफिलिएटेड कॉलेज थी। यूनिवर्सिटी क्या करती है, 4-5 लाख बच्चे होते हैं तो प्रवेश परीक्षा और परिणाम यही हो गया काम तमाम, यूनिवर्सिटी दूसरा काम कर ही नहीं सकती क्योंकि एफिलिएटेड कॉलेज इतने सारे बच्चे तो कैसे करें। इसको सुलझाने के लिए इस पॉलिसी में कहा गया कि हमारे अभी वर्तमान विद्यमान इंस्टीट्यूशंस को, एग्जिस्टिंग इंस्टीट्यूशंस को हम बांटेंगे 3 कक्षाओं में बांटेंगे। पहला होगा रिसर्च इंटेंसिव टायर 1 इंस्टीट्यूशंस, उसको टायर 1 बोला गया है या टाइप 1 कह सकते हैं।
टाइप वन प्रकार के इंस्टीट्यूशन, उसको कहेंगे रिसर्च यूनिवर्सिटीज या रिसर्च इंस्टीट्यूशंस। तो हमारा इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस है IIS, वो रिसर्च इंस्टीट्यूशन होगा क्योंकि वो यूनिवर्सिटी के स्तर पर भी काम करता है। IIM जितने हैं, IITs जितने हैं, वो भी रिसर्च इंस्टीट्यूशन की कैटेगरी में आएंगे। इस प्रकार से जैसे DU है, JNU है, ऐसे अच्छी अच्छी हमारी NIRF की, क्या कहते हैं, हम US रैंकिंग में तो हम ज्यादा नहीं आते, लेकिन NIRF की अगर हम बात करें तो उसमें जो टॉप यूनिवर्सिटीज हमारी हैं उसको हम रिसर्च ओरिएंटेड बनाएंगे। उससे क्या होगा, आज देखिए कि कोई जयेंद्र जी सामान्य कॉलेज में है तो उनको भी API करने के लिए रिसर्च करना पड़ता है। तो रिसर्च करना और रिसर्च करना पड़ना, मतलब रिसर्च करना पड़ता है, रिसर्च बाय फोर्स एंड रिसर्च बाय चॉइस, ये बहुत उसमें अंतर हो जाता है। इसलिए कट कॉपी पेस्ट में कहीं से भी कुछ ले आऊंगा API बढ़ाने के लिए, अलग अलग पेड जर्नल में मेरे आर्टिकल छप जाएंगे और मेरा API बना जाएगा। इससे रिसर्च की क्वालिटी को बहुत हानि पहुंचती है। और जो रिसर्च वाले हैं उनको हम कहते हैं आप बहुत पढ़ाओ, 18 लेक्चर्स होने चाहिए, 14 घंटे की टीचिंग चाहिए, ये चाहिए, उनको ऐसे उलझन में सिस्टम में ले जाते हैं कि वो बेचारे रिसर्च ही नहीं कर पाते। रिसर्च वाला आदमी तो कैसे दूनी होता है, आसपास क्या होता है उसको कुछ पता ही नहीं। तो ऐसे लोगों को हमें प्रोत्साहित करना है जिसको रिसर्च की धुन लगी हो, राइट। तो उसके लिए क्या करेंगे, ऐसे टीचर्स को रिसर्च इंटेंसिव यूनिवर्सिटीज जो है उसका बेसिक वो जो है वो रिसर्च के ऊपर फोकस रहेगा। ए ग्रेड से ऊपर वाली और जैसे मैंने कहा अच्छी अच्छी यूनिवर्सिटीज है वो रिसर्च यूनिवर्सिटीज बनेगी। तो ये एक फोकस एरिया हमारा रहेगा। दूसरी जो है वो टीचिंग यूनिवर्सिटीज होगी, उसमें हम ज्यादा रिसर्च करने के लिए बहुत फोर्स नहीं करेंगे, रिसर्च होगा लेकिन रिसर्च एक कॉम्प्लीमेंट्री पार्ट होगा, पूरा कंपल्सरी नहीं होगा, टीचिंग के ऊपर उसमें फोकस होगा। और हमारे जितने भी कॉलेजेस हैं वो अभी अफिलियेटेड नहीं हो रहेंगे, वो आगे जाकर 2030 में, अभी नहीं लेकिन 2030 तक वो एफिलियेटेड में से ऑटोनोमस हो जाएंगे। तो मतलब उनको अपना ही सिलेबस तैयार करना है, अपना ही एग्जाम लेना है और अपना ही सर्टिफिकेट देना है, लेकिन उसके लिए उनको नेक का ग्रेड भी चाहिए। नेक का ग्रेड होगा तभी उनको ग्रेडेड ऑटोनॉमी दी जाएगी, ऐसे नहीं कि मुझे मेरे इंस्टीट्यूट का ऑटोनॉमस बना दीजिए आप, नो, राइट, यू मस्ट हैव अ ग्रेड, देन एंड ओनली यू विल बी एन ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूशन। इससे क्या अच्छा होगा, आज आप देखिए कि पूरी सिस्टम में कहीं चैनलाइज पार्ट ही नहीं है। यूनिवर्सिटी में जो टीचर्स होते हैं वो पाठ्यक्रम तैयार करते हैं, दूसरा जैसे नंदन जी जैसे हैं उन्होंने टेक्स्ट बुक लिख दिया उस पाठ्यक्रम, राइट, फिर मीरा जी ने उस पाठ्यक्रम को पढ़ा दिया, आशीष जी ने उस पाठ्यक्रम के ऊपर जो पेपर लेना है पेपर ड्रॉ कर दिया, अर्पिता बहन ने पेपर चेक किया और मार्कशीट सुभाष जी ने बनाया, राइट। तो हमारी जो सिस्टम में है गुरुकुल परंपरा में क्या था कि गुरुकुल परंपरा ये थी कि भाई जो सिखाता है वही उसका मूल्यांकन करे, अर्जुन की परीक्षा गुरु द्रोण ही लेंगे, कोई दूसरा नहीं लेंगे, बाहर से एग्जामिनर आप बुलाइए, परशुराम को बुलाइए लेकिन बाद में, नॉट नाउ, राइट। फर्स्ट एग्जामिनेशन विल बी कंडक्टेड बाय द्रोण ओनली। शिक्षा में भी, मूलभूत शिक्षा शास्त्र में भी एक नियम है, जो सिखाता है वही मूल्यांकन कर सकता है। तो इसीलिए हमें जैसे कोर्सेस है, दूसरा क्या होता है हमारे विस्तार में हमारे क्षेत्र में जो पाठ्यक्रम हमें चाहिए वो यूनिवर्सिटी नहीं देती, यूनिवर्सिटी अपने हिसाब से पाठ्यक्रम बनाती है। अब देवनाथ जी कहते हैं कि अरे भाई मेरा जो कॉलेज है वो मरीन एरिया में, तो मुझे मरीन इंजीनियरिंग का पेपर चाहिए, मुझे पोर्ट मैनेजमेंट का पेपर चाहिए, आप वो रखते ही नहीं है क्योंकि यूनिवर्सिटी वहां से 200 किलोमीटर दूर है, उनको मरीन का पता ही नहीं है। तो लोकल आवश्यकताओं के अनुसार कॉलेजेस अब प्रोग्राम्स भी डिजाइन कर पाएगी और कॉलेजेस जो है वो अपने आप कोर्सेस भी डिजाइन कर पाएगी। कोर्सेस और प्रोग्राम में मुझे लगता है आपको अंतर पता है, प्रोग्राम क्या है, तो जो बैचलर मास्टर प्रोग्राम है, मतलब BCom प्रोग्राम है, MCom प्रोग्राम है, MA प्रोग्राम है, राइट। कोर्स क्या है, तो सामान्य भाषा में BCom को कोर्स कहते हैं लेकिन वो कोर्स नहीं है, कोर्स है 401 फाइनेंशियल अकाउंटिंग, इट इज कोर्स, 402 इकोनॉमिक्स फॉर मैनेजर्स, ये पेपर जिसको हम बोलते हैं वो कोर्स है। तो अलग अलग प्रोग्राम और कोर्स में आप काम कर पाएंगे, नए कोर्सेस ऐड कर पाएंगे एज पर द रिक्वायरमेंट, एज पर द लोकल रिक्वायरमेंट, इज दैट क्लियर। अभी करिकुलम की आवश्यकता क्या होगी,
पहले तो करिकुलम में नेशनल एजुकेशन पॉलिसी हमें कहती है कि इंडियन नॉलेज सिस्टम लाइए, हम ग्लोबल बहुत पढ़ चुके, रशियन क्रांति मैंने पढ़ा, फ्रेंच क्रांति पढ़ा, लेकिन भारत की क्रांति कैसे हुई मुझे नहीं पता। तो इसलिए लोकल कॉन्टेक्स्ट में हमारे बच्चे फेल हो जाते हैं, ग्लोबल बनने की दौड़ में हम असल भी नहीं रहे, मैं अक्सर कहता हूँ हम जो रहना चाहिए वो भी नहीं रहे। तो जितने भी सुधारक है वो कहते हैं आप विश्व से भारत के बच्चे को कब तक पिछड़ा रखेंगे, अरे भाई भारत की जरूरत है उसको तो पढ़ने दो, हमारे देश की आवश्यकता क्या है। आज देखिए हमारे बच्चे एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग करते हैं, वो पूरा एनवायरमेंट का कॉन्सेप्ट विदेशी है, और वो पढ़ के फिर वो कैसे बिल्डिंग बनाता है, कैसे बिल्डिंग सजेस्ट करता है कि जिसमें बहुत सारे ग्लास हो, कांच हो, अरे भाई भारत जैसे देश में ग्लास वाले बिल्डिंग चलेंगे क्या, उस इंजीनियर को आप समझाइए, क्योंकि उसने भारत के परिप्रेक्ष्य में सोचा ही नहीं कभी, वैश्विक परिप्रेक्ष्य में सोचने से हमारे बिल्डिंग इको फ्रेंडली नहीं है। आप देखिए बहुत सारे ग्लास वाले बिल्डिंग आपको अहमदाबाद, मुंबई, कलकत्ता, दिल्ली में देखने को मिलेंगे। तो हमारे इंजीनियर को ये नहीं सिखाया गया कि भारत गर्मी वाला देश है, वहां विदेश में ये ग्लास वाली डिजाइन क्यों चलती है, क्योंकि वहां ठंडी ज्यादा रहती है, हाँ तो ठंडी में ये ग्लास चलेगा कोई बात नहीं, लेकिन गर्मी जब होती है तब ग्लास रिफ्लेक्ट करता है, देखिए गर्मी को, तो जितनी गर्मी होती है उससे ज्यादा बढ़कर बाहर आएगी, इससे एनवायरमेंट का जो पूरा टेम्परेचर है वो भी बढ़ जाएगा। ये हमारे एनवायरमेंट के इंजीनियर्स को या आर्किटेक्चर्स को कौन समझाए, क्योंकि वैश्विक परिप्रेक्ष्य में सोचने से हमारी जो लोकल डिमांड है, हमने कहा थिंक ग्लोबली एक्ट लोकली, तो एक्ट लोकली कहीं मिस हो गए पाठ्यक्रम में सब थिंक ग्लोबली। मैं मैनेजमेंट पढ़ाता हूँ, तो मैनेजमेंट में ऐसा है शेखर जी कि मैनेजमेंट में आप सब मैनेजर कई सारे अध्यापक यहाँ होंगे, आप देखिए जितने भी केस स्टडीज हम पढ़ाते हैं उसमें से 90% केस स्टडीज बाहर के, क्या बाहर के ही केस स्टडी अच्छे केस स्टडी है? हम पढ़ाते हैं हेनरी फेयल वॉज द फादर ऑफ मैनेजमेंट, पीटर एफ ड्रकर इज द फादर ऑफ मॉडर्न मैनेजमेंट, बच्चे को पहले ही चैप्टर में हो जाता है कि मेरे भारत में मैनेजमेंट में कुछ हुआ ही नहीं है, सब कुछ बाहर से ही आया है। आप केमिस्ट्री देख लीजिए, आप साइकोलॉजी देख लीजिए, कोई भी पाठ्यक्रम आप उठा लीजिए, बच्चे को ये नहीं होता कि भारत में क्या हुआ। आप केमिस्ट्री पढ़ा रहे हैं तो आप प्रफुल्ल चंद्र रॉय को पढ़ाएंगे, पीसी रॉय का कितना बड़ा प्रभाव है। आप बॉटनी पढ़ा रहे हैं, आप जगदीश चंद्र बोस को पढ़ाइए, आप मैनेजमेंट पढ़ा रहे हैं, आप शिवाजी को पढ़ाइए, आप चाणक्य को पढ़ाइए, तो बच्चे को आत्मगौरव होगा कि इतने सालों पहले मेरे देश में हाँ ये काम हुआ था। जब हार्वर्ड ने कहा कि कुंभ मेला इज द बेस्ट एग्जाम्पल ऑफ मैनेजमेंट और उसका केस स्टडी करना चाहिए, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी कहती कि कुंभ मेले को हम बेस्ट डिक्लेयर करते हैं मैनेजमेंट का उत्तम उदाहरण, तब भारत वाले मैनेजमेंट ब्यूरो को पता चला हाँ उसको भी कह सकते हैं ऐसे। तो हमारे बच्चों को हमने सिखाया ही नहीं कि इसको भी, जितने भी लोग कितने करोड़ों लोग कुंभ में आते हैं लेकिन देखिए इतनी सारी व्यवस्थाएं वहां पे होती है, तो ये भारतीय संस्कृति का अभिन्न अंग है। तो मैं नहीं कहता है, ये डैलस कमीशन कहता है, 21वीं सदी में यूनेस्को का जो कमीशन बैठा कि पूरे विश्व की शिक्षा कैसी होनी चाहिए, वो किसने कहा? डेलर्स कमीशन ने कहा कि किसी भी देश की शिक्षा उसकी संस्कृति प्रकृति के अनुसार होनी चाहिए। आज देखिए हमारे छोटे बच्चों को हम सिखा रहे हैं रेन रेन गो अवे लिटिल जॉनी वांट्स टू प्ले, पाठ्यक्रम में ऐसी कविताएं हैं, तो वो अमेरिका या यूरोप की कविता है वो, कि यूरोप में हर रोज रात में जब शाम को वो बच्चा 3 बजे स्कूल से घर आता है, 4 बजे 5 बजे खेलने जाता है, तो हर रोज शाम को रेन आ जाता है, इसीलिए वो रिक्वेस्ट करता है रेन रेन गो अवे। अभी भारत तो प्राइमरी सेक्टर हमारा एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर में भारत जैसे एग्रीकल्चरिस्ट कंट्री को तो बारिश चाहिए कि नहीं चाहिए? 3 महीने यहाँ बारिश पड़ती है, वो भी बहुत कम, और हमारा प्राइमरी सेक्टर एग्रीकल्चर है, पानी की बहुत कमी है, कई जगह पर बाढ़ आ जाती है उससे हमारा क्रॉप जो है वो हो जाता है, कई जगह पर पानी ही नहीं। ऐसे देश में आप रेन रेन गो अवे कहकर आप कृषि की महत्ता को आप क्या कर रहे हैं, और वो बच्चे कृषि की महत्ता को नहीं समझेंगे। हमारे यहाँ तो काले मेघा पानी रे बरसा ये चलना चाहिए, गुजराती में आवरे बरसात दे बरियो बरसात ये होना चाहिए। ऐसे पाठ्यक्रमों में बहुत विसंगतियां हैं। आप मनोविज्ञान भी पढ़ाइए, भारतीय मनोविज्ञान की संकल्पना अलग है, यूरोप की संकल्पना, अमेरिका की संकल्पना, वहां की संस्कृति के अनुसार, तो हमारा मनोविज्ञान हमें पढ़ाना चाहिए। तो इसीलिए
भारतीय ज्ञान परंपरा का समावेश करिकुलम में करना, दिस इज द फर्स्ट ऑब्जेक्टिव ऑफ दिस नेशनल एजुकेशन पॉलिसी। तो हमें ये समावेश, आप सबको एक होमवर्क, एज ए टीचर, आप भी टीचर हैं तो मेरा अधिकार तो नहीं है ऐसे, लेकिन मैं देता हूँ कि आप एक होमवर्क कीजिए कि अपने अपने विषय में भारत के लोगों ने क्या प्रदान किया, उसकी सूची तैयार कीजिए। यूजीसी ने कहा है कि हम जितने जितने भी कोर्सेस प्रोग्राम्स है उसमें पहला चैप्टर यही रखने वाले हैं कि भारत का प्रदान इतिहास है, तो इतिहास की भारतीय दृष्टि उसको हम रखेंगे कि भारत वर्ष क्या है, भारत क्या है, जिसको हम समझते हैं वो भारत है कि आगे से चला आता है वो भारत है। तो ये समझने के लिए हमें भारत वर्ष को पूरा समझना पड़ेगा, उसमें हमारा कंट्रीब्यूशन समझना पड़ेगा। यूएन संघ ने जो कहा वो तो हम पढ़ते ही हैं, लेकिन हर्षवर्धन ने क्या क्या किया उसका भी हमें पता होना चाहिए। तो ये सब चीजें हमारी भारतीय ज्ञान परंपरा की चीजें अभी करिकुलम में लानी। दूसरा एक महत्वपूर्ण बिंदु यह है कि मल्टीपल एंट्री एग्जिट के तहत हमें अपने पाठ्यक्रमों को सुधार करना। अभी क्या है कि हम जब हम लर्निंग आउटकम की बात करते हैं तो हम 3 साल का सोचते हैं। जैसे मैं बीए संस्कृत का पाठ्यक्रम बना रहा हूँ तो क्या करते हैं कि बीए संस्कृत में पहले रघुवंश पढ़ेगा, दूसरे में श्रीमद् भगवद् गीता पढ़ेगा, तीसरे में मुच्छकृतिकम पढ़ेगा, ऐसे अलग अलग करके हम पूरा सिलेबस डिजाइन करते हैं और हम सोचते हैं कि 3 साल के बाद हमारा जो अध्येता है, लर्नर है, वो ऐसा दिखेगा, ऐसा होगा, ऐसा होगा, ऐसी कल्पना हम करते हैं कि ये एम्प्लॉयबल होगा, राइट, उसको ये या ऐसे हम पूरी कल्पना करते हैं, राइट। तो अभी 3 साल वो बच्चा आपके साथ रहने वाला है क्या, यस और नो? अभी 3 साल रहेगा तो आप कह नहीं सकते, वो पहली साल पढ़कर भी निकल जाता है, ऐसा हो सकता है कि सर्टिफिकेट लेकर चला गया, दूसरे साल पढ़कर भी जा सकता है और तीसरे साल पढ़कर भी जा सकता है, 4 साल पूरे करके भी जा सकता है, ऐसे अलग अलग संभावनाएं हैं। तो पाठ्यक्रम के बारे में, करिकुलम के बारे में, करिकुलम और सिलेबस अलग है वो भी आपको पता है, तो करिकुलम के बारे में जब हम सोचते हैं लर्निंग आउटकम को लेकर, तो हमें एक पूरा लर्निंग आउटकम फ्रेमवर्क भी बनाना होगा और 1 साल के अंत में, अभी आप देखिए अभी के पाठ्यक्रम में आप बच्चा अगर हमारे पाठ्यक्रम को पढ़कर आज 1 साल के बाद उसकी पढ़ाई छोड़ देता है तो क्या उसको कोई नौकरी रखेगा, यस और नो? उसमें कोई एम्प्लॉयबिलिटी स्किल है? नहीं रखेगा। कई लोग तो कहते हैं 3 साल पढ़ के जाता है उसको भी नहीं रखते, 1 साल की कहां बात करते हैं। तो हमारे पाठ्यक्रम में 1 साल में हम प्रारंभिक पढ़ाते हैं कि जनरल ऑफ फाइनेंशियल अकाउंटिंग, जनरल मैनेजमेंट, ऐसे जनरल जनरल एक सुपरफिशियल स्पर्श हम विषयों का हम वहां पे करवाते हैं। Am I right? कि उसको एक ज्ञान हो जाए कि भाई ये संस्कृत पढ़ रहा हूँ तो संस्कृत कैसा है, संस्कृत की कौन सा किसका प्रदान है, उसके मुख्य लेखक कौन है, और 1-2 ग्रंथ का मैं अगर रघुवंश का उसको दे देते हैं कि भाई रघुवंश में क्या है, तो एक टेक्स्ट बुक के रूप में उसको दे देता हूँ। तो 1 साल संस्कृत पढ़ने के बाद अगर वो जाता है वो कोई उसको नौकरी पे नहीं रखेगा, तो इसलिए अभी हमको एम्प्लॉयबिलिटी स्किल इसमें ऐड करनी पड़ेगी। 1 साल वो बच्चा पढ़ लेता है तो उसको एक स्किल एटलीस्ट आनी चाहिए, क्या? तो 1 साल पढ़ने के बाद उसको संस्कृत टाइपिंग आ जाएगा, चलो उसको कंप्यूटर से भी लिंक करना है, टेक्नोलॉजी इंटीग्रेशन इज द पार्ट ऑफ दिस नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, राइट। सो आफ्टर एंडिंग दिस सेशन, मींस आफ्टर एंडिंग दिस सेमेस्टर, एक बच्चे को कंप्यूटर टाइपिंग आएगा तो एटलीस्ट टाइपिस्ट के रूप में, संस्कृत टाइपिस्ट को आएगा तो वो अलग दिखेगा, उसमें एक स्किल टाइपिंग की होगी, टाइपिस्ट की होगी, राइट। ऐसे में कॉमर्स पढ़ाता हूँ अभी उसको कुछ नहीं आता, तो 1 साल पढ़ने के बाद मैं कह सकता हूँ उसको रिटर्न फाइल करने का आ जाएगा, तो वो पढ़ाई छोड़ देगा तो एटलीस्ट टैक्स कंसल्टेंट के वहां वो रिटर्न तो फाइल कर पाएगा। तो ऐसा करिकुलम जिसको हम हॉलिस्टिक बोल सकते हैं। दूसरा, उस इस करिकुलम में करिकुलर एंड को करिकुलर ऐसा कुछ नहीं, एवरीथिंग इज करिकुलर। जैसे लता जी को अगर गाने नहीं दिया गया होता और उनको उनके टीचर ने बोला होता कि आपको मैथ्स में 99 लाने हैं तो ही आप अच्छे गायक कहलाएंगे, वरना आप गायक नहीं, तो क्या होता? सचिन ने अगर ऐसे क्रिकेट नहीं खेला होता क्या सचिन हो पाता? हम क्या करते हैं, हम गिलहरी को क्या कहते हैं कि आप स्विमिंग की जो एग्जाम हम लेते हैं उसमें एक्सेलेंट परफॉर्मेंस दिखाओ,
और फिश को हम कहते हैं कि आपको यू हैव टू क्लाइंब अ ट्री यू नो वेरी फास्ट इफ यू विल नॉट डू इट देन यू विल बी फेल. गिलहरी का एक्सेलेंस किसमें है टू क्लाइंब अ ट्री राइट वो तुरंत ट्री पर चढ़ जाती है वो उसका एक्सेलेंस है वो उसका स्किल है उसके आधार पर हमें गिलहरी को नापना चाहिए. फिश का एक्सेलेंस क्या है उसका डोमेन क्या है उसका फोर्टे क्या है तो तैरना स्विमिंग वो उसका फोर्टे एरिया है तो उसी आधार पर हमें उसे नापना होगा. असेसमेंट मेथोडोलॉजी वुड बी चेंज्ड आफ्टर दिस पॉलिसी. होलिस्टिक असेसमेंट राइट जिसको हम कहते हैं वैसी हम असेसमेंट स्टाइल भी इसके करिकुलम के साथ हमें जोड़ना पड़ेगा बिकॉज करिकुलम जैसा बनेगा उसके आधार के ऊपर ही उससे लिंक करके ही हमें असेसमेंट मेथोडोलॉजी भी अडॉप्ट करनी पड़ेगी. तो ये एक बहुत अच्छा चेंज जिसको मैं देख रहा हूँ वो इसमें आएगा. तीसरा जो है कि पहले बच्चा हमारे यहाँ प्रोग्राम में एडमिशन लेता है. आज अगर मैं मीरा जी के कॉलेज में ले रहा हूँ एडमिशन बी कॉम में या बी ए में तो बी कॉम प्रोग्राम है उसमें पहले साल में मैंने एडमिशन लिया तो अभी FY सेमेस्टर वन है तो उसमें 7 पेपर पढ़ते हैं राइट तो सातों 7 पेपर उनके ही कॉलेज में मुझे पढ़ने हैं. जैसे कि मेरा मेन सब्जेक्ट इंग्लिश है तो उसमें 3 पेपर जो हैं वो 3 अच्छे टीचर्स पढ़ाते हैं जैसे मीरा जी के हर्षा जी ऐसे अच्छे टीचर्स है. 3 पेपर के टीचर्स एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है. एक टीचर जो है वो थोड़ा आते हैं नहीं आते हैं जनरल सो सो ऐसे कह सकते हैं और दूसरे 3 पेपर हैं उसके टीचर्स मुझे अच्छा नहीं लगता उनके लेक्चर्स भी नहीं भरता मैं मेरी अटेंडेंस भी वहां नहीं रहती मुझे उसमें वो टीचर पढ़ाते कोई रुचि ही नहीं राइट तो मैं क्या करूं. तो अभी मुझे तो 7 पेपर उनकी मीरा जी की कॉलेज में ही पढ़ने होंगे क्योंकि मैंने प्रोग्राम में एडमिशन लिया. अभी नई एजुकेशन पॉलिसी में ये बहुत बड़ा रिवोल्यूशनरी एक्शन है भारत सरकार ने लिया ABC एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट आई उसके आधार के ऊपर आप प्रोग्राम में एडमिशन नहीं लेंगे आप कोर्स में भी एडमिशन ले सकते हैं. अगर मुझे मीरा जी के कॉलेज में मैं कहूंगा मैंने बीकॉम में आपके यहाँ एडमिशन लिया तो आप मेरे होस्ट इंस्टीट्यूशन हो गए राइट तो आपके यहाँ से मीरा जी में 5 पेपर पढ़ूंगा दूसरे 2 पेपर है वो मैं IIT मुंबई और IIT दिल्ली से पढ़ूंगा राइट आपके यहाँ मुझे नहीं पढ़ना है. तो स्टूडेंट्स विल हैव अ चॉइस वी हैव टू मेक देम अवेयर राइट कि भाई ये चॉइसेस आपके पास है बहुत अच्छी चॉइसेस उनको मिलेंगे और ये चॉइसेस में से एक ब्रैकेट होगा बास्केट होगा वो बास्केट में से बच्चा चूज करके कोर्स को कहीं से भी वो पढ़ पाएगा राइट. तो अगर मैंने यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली में एडमिशन लिया तो मैं तो अहमदाबाद में हूँ मीरा जी की कॉलेज भी अहमदाबाद में है मैं कहाँ वहां पढ़ने के लिए जाऊँगा. तो स्वयं के माध्यम से राइट स्वयं आप जानते हैं ना स्वयं पोर्टल है हमारा उसके माध्यम से कोर्सेरा के माध्यम से ADX के माध्यम से अलग अलग माध्यम से मैं ऑनलाइन वो पाठ्यक्रम कर सकता हूँ उसकी एग्जाम भी ऑनलाइन दे सकता हूँ. और ऑनलाइन एग्जाम जब मैं कहता हूँ तो कई सारे टीचर्स को लगता है कि उसमें तो बच्चे कॉपी करेंगे जैसे अभी हम कोरोना में ऑनलाइन एग्जाम दिया तो सबने घर बैठकर लिखकर 99% ला दिए. हमको पहली बार ऐसा हुआ कि भारत का भविष्य बहुत उज्ज्वल है क्योंकि सभी 90% से ऑफ ही आ रहे थे राइट ऑनलाइन एग्जाम में. तो ऐसे एग्जाम की बात नहीं है डॉक्टरिंग वाला एग्जामिनेशन आपको सेंटर पर जाना है अहमदाबाद में कंप्यूटर सेंटर में सभी व्यवस्था होगी अंडर द CCTV सर्वेलेंस अंडर द सर्वेलेंस ऑफ कैमरा एंड सुपरवाइजर यू हैव टू टेक योर एग्जाम राइट. और वो दिल्ली यूनिवर्सिटी का पेपर है तो मैंने ऑनलाइन एग्जाम लिया वो दिल्ली यूनिवर्सिटी ने एसेस किया एसेस करके वो स्टूडेंट के खाते में वो चला जाएगा. तो जब मीरा जी प्रत्येक स्टूडेंट का वहां एक अकाउंट बनना है भारत के जितने भी छात्र हैं उनको एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट में अकाउंट बनाने वाले और उनका यूनिक ID देने वाले. तो जैसे ही दिल्ली यूनिवर्सिटी ने क्रेडिट रख दी मार्क्स रख दिए यहाँ मीरा जी मेरा अकाउंट खोलेगी तो उनको पता चल जाएगा ये 2 पेपर मैंने वहां से कर लिए हैं उसके मार्क्स भी आ गए हैं और उनके कॉलेज में से मुझे मार्कशीट भी मिल जाएगा. सो इजंट इट रिवोल्यूशनरी कि हम कहते थे कि म्यूजिक पढ़ना है बच्चे को इतिहास के साथ में तो कहेंगे कि CBCS में ये सिस्टम थी चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम है लेकिन कोई कॉलेज ने इतिहास के साथ या इंजीनियरिंग के साथ म्यूजिक नहीं दिया क्यों नहीं दिया टीचर्स ही नहीं है भाई कहाँ से लाए. हाँ टीचर हमारे यहाँ नहीं है मुझे भूगोल के साथ केमिस्ट्री पढ़ना है सपोज फिजिक्स पढ़ना है भूगोल वाले को फिजिक्स पढ़ना आवश्यक है क्योंकि वो उनके एलिमेंट समझने के लिए वो फिजिक्स चाहिए. तो हाउ कैन आई लर्न
तो अभी टीचर्स तो है नहीं, अपना तो मोनो प्रोग्राम है, आर्ट्स फैकल्टी का प्रोग्राम है, टीचर्स तो दूसरी कॉलेज में, तो क्या करें? तो अभी एबीसी के माध्यम से जो इलेक्टिव्स हैं वो 40% इलेक्टिव्स, जितने भी पेपर्स है उसमें से 40% इलेक्टिव बच्चा ऑनलाइन कर सकता है, राइट? और ऑनलाइन की क्वालिटी भी बहुत अच्छी है, स्वयं की आप देखिए, स्वयं का कोर्स आप स्वयं कीजिए, मैं ऐसे कहता हूँ टीचर्स को, तो आपको पता चलेगा कि हाउ इट डिलीवर्स अ गुड क्वालिटी, एंड हम भी यहाँ अपने आप उसमें एनकरेज हो जाएंगे। तो ये एक बहुत बड़ा चेंज आने जा रहा है जिसमें कोर्सेस में भी बच्चे एडमिशन ले सकते हैं और उसके माध्यम से वैरायटी ऑफ सब्जेक्ट्स स्टूडेंट्स कैन लर्न, राइट? अलग अलग प्रकार के जो सब्जेक्ट्स हैं वो स्टूडेंट्स अच्छे से लर्न कर सकते हैं। तो ये महत्वपूर्ण बदलाव की ओर भी आपका ध्यान जाना चाहिए। दूसरी एक बात कि हमारे यहाँ जो प्रोग्राम्स है उसमें इंटर्नशिप नहीं, हम पढ़ाते हैं उसको दो चीज नहीं है, मल्टीडिसिप्लिनरी अप्रोच नहीं है और इंटर्नशिप नहीं है, ये दोनों का समावेश नई शिक्षा नीति के करिकुलम में होगा। जैसे मल्टीडिसिप्लिनरी कैसे नहीं है, तो मैं मैनेजमेंट का स्टूडेंट हूँ, तो हम जब मैनेजमेंट पढ़ते थे कॉमर्स मैनेजमेंट, हमको कभी आशीष जी हमको कभी साइकोलॉजी नहीं पढ़ाया गया। तो अच्छे मैनेजर को साइकोलॉजी समझनी आवश्यक है कि नहीं है? यस और नो? आवश्यक है। यस सर। यस सर। यस सर। यस सर। कंपलसरी। यस कंपलसरी। मैनेजमेंट मैनेजर हैज टू लीड, राइट? उसके आधार के ऊपर पूरा इंस्टीट्यूशंस ग्रो होगा। तो मैनेजर को साइकोलॉजी पढ़नी अत्यंत आवश्यक है, तभी वो ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर और सब समझ पाएगा। तो इसीलिए साइकोलॉजी का एक पेपर और साइकोलॉजी अच्छे से पढ़ाना, जैसे कम्युनिकेशन स्किल, हमारे यहाँ मैनेजर्स को जब हम कम्युनिकेशन स्किल पढ़ाते हैं तो क्या पढ़ाते हैं कि आपको पीपीटी करना है, पीपीटी ऐसे करना है, अच्छी बात है, आपको जेस्चर्स ऐसे होना चाहिए, पोस्चर्स ऐसे होना चाहिए, ये हम मैनेजर्स को पढ़ाते हैं। कम्युनिकेशन की पश्चिमी अवधारणा हम उनको पढ़ाते हैं, वेस्टर्न कंसेप्ट ऑफ कम्युनिकेशन, इट इज गुड, जेस्चर पोस्चर सब, हमारी संस्कृति तो कहती है आनो भद्रा कृतवो यन्तु विश्वतः, मींस लेट अस हैव नोबल थॉट्स फ्रॉम ऑल द डायरेक्शंस ऑफ वर्ल्ड, व्हाटएवर इज गुड आई एम रेडी टू डू इट। लेकिन यहाँ की आवश्यकता क्या है, हमारा मैनेजर अब टाई कोट पैंट तो उसने पहना है, दिखता बहुत अच्छा है, उसकी बॉडी लैंग्वेज भी अच्छी है, लेकिन वो मार्केटिंग में किसी भी व्यक्ति को ग्राहक के रूप में ही देखने लगता है, वो छल कपट से झूठ बोलकर भी हमको मार्केट करना है, ये बात उसके मन में आती है। और आप देखिए जितने भी बड़े बड़े कौभांड हुए हैं, स्कैंडल्स हुए हैं, मेरा तो उसके ऊपर काम भी है, रिसर्च भी है, वो स्कैंडल्स में जितने अच्छे मैनेजर जिसको आपने बोला था, जिसको अवॉर्ड दिया था, ऐसे ही मैनेजर में बड़े बड़े कौभांड, क्यों? क्योंकि हमारी जब हम पढ़ाते हैं तो हमारी कम्युनिकेशन की व्याख्या में यही आता है कि आप अपने कम्युनिकेशन से कितने लोगों को प्रभावित करके सेल ज्यादा कर सकते हैं, राइट? सेल्स इज वेरी मच इम्पोर्टेंट, फिगर्स आर इम्पोर्टेंट। तो हमारे यहाँ कम्युनिकेशन की व्याख्या ये नहीं है, भारतीय संस्कृति तो कहती है सत्यम वद धर्मम चरम, सत्यम वद, फर्स्ट व्हाट एवर यू स्पीक इट मस्ट बी अबाइडेड बाय धर्म, इट मस्ट बी ट्रूथ, राइट? वो ट्रूथ होना चाहिए। इसीलिए हम कहते हैं राम का उदाहरण देते हुए मेरे क्लासरूम में कहता हूँ, दिस इज द बेस्ट एग्जांपल ऑफ कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन किसको कहते हैं, प्राण जाए पर वचन न जाए, जो भी आप बोलते हैं वो प्राण जाए लेकिन वचन नहीं जाना चाहिए। ये अगर हमारे बच्चे को हम पढ़ाएंगे तो आने वाले दिनों में वो अच्छे कम्युनिकेटर, जिस स्थिति में जैसे हम कल्पना करते हैं वैसे कम्युनिकेटर हम बना पाएंगे, जो भारतीय अवधारणा जिसको हम बोलते हैं उसके आधार के ऊपर। तो इसलिए इसको भी इंटीग्रेट करना बहुत आवश्यक है, इसलिए इंटर्नशिप का बहुत बड़ा महत्व यहाँ पे दिया गया है कि आपको 3 साल जो बच्चा पढ़ता है उसमें भी आपको इंटर्नशिप चाहिए। कैसे? तो आप संस्कृत पढ़ाते हैं तो उस बच्चे को कर्मकांड का इंटर्नशिप दीजिए, आप उसको संस्कृत पढ़ाते प्रूफ रीडिंग का कोई पब्लिशर के वहां भेज दीजिए, उसको कहिए कि जाओ संस्कृत में जो टेक्स्ट बनती है उसका प्रूफ रीडिंग का, और फिर 6 महीने का सर्टिफिकेट लेकर आओ, तभी हम आपको मार्कशीट देंगे, राइट? आप अनुवाद ट्रांसलेशन का सर्टिफिकेट लेकर आओ, ट्रांसलेशन करके आओ, ऐसे अलग अलग प्रकार की व्यवसायिक जिसको हम बोलते हैं ऐसे स्किल बेस्ड इंटर्नशिप हमें देनी होगी। हमारे बच्चे बीकॉम हो जाते हैं, उसको रिटर्न फाइल करने का भी नहीं आता, बीकॉम हुआ है और
वो पैन कार्ड निकलवाने के लिए किसी को 500 रुपये देकर फॉर्म भरवाता है, क्योंकि उसको नहीं आता कैसे फॉर्म भरकर पैन कार्ड निकाला जाता है। अरे भाई आपने क्या पढ़ा 3 साल? तो ऐसे हमें ऐसे नागरिकों का निर्माण करना है, ऐसे स्किल बेस्ड, स्किल इज द रिक्वायरमेंट ऑफ 21st सेंचुरी। हमारे प्रधानमंत्री जी ने भी नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति में उसके ऊपर बहुत फोकस किया है कि हमें हमारे बच्चे को स्किल देनी है, स्किल इम्पार्ट करनी है, और आने वाले दिनों में डिग्री से ज्यादा महत्व स्किल का होने वाला है, वो हम सब जानते हैं। तो वो पाठ्यक्रम जो है 3 या 4 साल के जो पाठ्यक्रम है वो सब नहीं कर पाएंगे। जिसके CGPA 7 पॉइंट से ज्यादा है, मतलब 70% से ज्यादा स्कॉलर बच्चे हैं, वो ही आगे 4th साल कर पाएंगे, क्योंकि अभी वरना ऐसे करेंगे तो सब 4th साल में जाएंगे, 4 ईयर्स प्रोग्राम कर लेंगे, फिर ऐसे अनएम्प्लॉयड की लाइन अभी जैसे चलता है, क्योंकि हमने बैचलर्स से आगे मास्टर्स को प्रमोट किया, तो आज हम अनएम्प्लॉयड लोग हैं, पहले बैचलर्स अनएम्प्लॉयड थे, आज मास्टर्स अनएम्प्लॉयड, ऐसे हमें नहीं करना है। दूसरी बात, हमें क्या करना है, 3 ईयर्स कोर्स एंड 4 ईयर्स कोर्स जो बच्चों ने ऑप्ट किया है वो बच्चे दोनों में अंतर दिखना चाहिए, और 4th ईयर जो है वो रिसर्च बेस्ड होगा, तो हमारा करिकुलम जो है वो रिसर्च ओरिएंटेड बनेगा, उसको एक माइनर प्रोजेक्ट देंगे और प्रोजेक्ट के आधार पर हम उसको आकलन करेंगे, उसको इंटर्नशिप देंगे, एंड देन ओनली वी विल अवार्ड डिग्री ऑफ 4 ईयर्स। दिस इज वेरी मच क्लियर। तो इंस्टीट्यूट का रिकंस्ट्रक्शन करेंगे तो उसमें भी ये बात आ जाएगी। मुझे लगता है मेरा समय यहाँ पे समाप्त हो गया है, तो मैं अपनी बात कंक्लूड करना चाहूंगा यहाँ पे, आगे जब मौका मिलेंगे तब बात करते रहेंगे। ये तो बहुत बड़ा विषय है, इसके ऊपर बहुत कुछ बोला जा सकता है, राइट। तो हमारी यूनिवर्सिटीज को, आज की यूनिवर्सिटीज जो हम तक्षशिला, नालंदा और वल्लभी की बात करते हैं, तो कितने छात्र बाहर से यहाँ पढ़ने के लिए आते थे ना? आप देखिए तक्षशिला में 10,000 छात्र थे, आउट ऑफ 19 कंट्रीज, 19 अलग अलग देशों से आते थे, 10,000 छात्रों के सामने टीचर्स कितने थे, 5,000 टीचर्स। सी द रेशियो, कितना रेशियो, 10,000 5,000 1:2 का रेशियो हो गया। तो ये बहुत महत्वपूर्ण बात यहाँ पे है कि अगर हमें तक्षशिला बनाना है तो इंटरनेशनलाइजेशन भी करना होगा एजुकेशन का। आज देखिए कि आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि प्रति वर्ष 8 लाख बच्चे बाहर पढ़ने के लिए जाते हैं, हमारे भारत के बच्चे, और बाहर के 45,000 स्टूडेंट्स यहाँ आते हैं, राइट। तो इसीलिए हमें इंटरनेशनलाइजेशन करना है, हमारे कोर्सेज को बाहर ले जाना, बाहर की यूनिवर्सिटीज को यहाँ लाना। ऐसा हमारा स्टैनफोर्ड है, वहाँ जब बच्चा पढ़ने के लिए जाता है तो स्टैनफोर्ड को वो फीस तो देता है, वहाँ रहने का खर्च करता है, खाने का खर्च करता है, तो ये खर्च जो है बहुत बड़ा होता है। आपको जानकर हैरानी होगी, हमारा एजुकेशन का, भारत सरकार का बजट शिक्षा के पीछे 96,000 करोड़ का है, उससे ज्यादा 1 लाख करोड़ बच्चे, 1 लाख करोड़ रुपीज जो है वो बच्चे बाहर खर्च कर देते हैं बाहर पढ़ने के लिए। तो जितना बजट प्रतिवर्ष भारत सरकार के है उतना बजट तो हमारे बच्चे बाहर खर्च कर देते हैं, तो वो बच्चे की जो फॉरेन करेंसी जिसको हम बोलते हैं यहाँ ही रहे, इसलिए स्टैनफोर्ड का जो कैंपस है वो यहाँ भारत में आने वाला है, हार्वर्ड का कैंपस है वो भी भारत में आएगा, जिससे फैकल्टीज का आदान प्रदान होगा, ज्ञान का भी आदान प्रदान होगा, और हमारे बच्चे बाहर नहीं जाएंगे, यहाँ ही बैठे बैठे घर बैठे श्रेष्ठ ज्ञान का लाभ ले पाएंगे। यह भी एक मुद्दा NDP का बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा है। इस नीति का इम्प्लीमेंटेशन कैसे होगा, अभी शुरू हो गया है, 2035 तक हमें धीरे धीरे इम्प्लीमेंट करना है, प्रतिवर्ष नए नए बिंदुओं को हम इम्प्लीमेंट करेंगे, एक साथ कुछ नहीं करेंगे जिससे प्रॉब्लम हो, और इम्प्लीमेंट कौन करेगा, तो सरकार ने बहुत अच्छा ये प्रयोग किया है कि हम एक एक कागज निकाल दे कि कल से ये हो जाएगा, परसों से ये हो जाएगा, ऐसे नहीं करना। तो मैं कहता हूँ बहुत अच्छे से, इस नीति का जो अगर कोई इम्प्लीमेंट कर सकता है तो उस देश का टीचर वही इम्प्लीमेंट कर सकता है। तो टीचर को इस नीति को समझना चाहिए और अपने अपने माध्यम से इम्प्लीमेंट करने के लिए प्रयास करने चाहिए। तो मैं कहता हूं कि दिस पॉलिसी विल नॉट बी इम्प्लीमेंटेड बाय GR, बट दिस पॉलिसी विल बी इम्प्लीमेंटेड बाय VR, राइट? VR मींस वी ऑल टीचर्स, राइट? सो आई एम वेरी मच थैंकफुल टू ऑल ऑफ यू, यू आर अ वेरी गुड लिसनर। आप किसी ने किसी का माइक भी चालू नहीं हुआ बीच में, और अच्छे से सुना, कई लोगों ने सुनते हैं ऐसे दिखाया, कई लोगों ने अच्छे से सुना।
तो उन सबका मैं बहुत बहुत आभार प्रकट करता हूँ एंड आगे भी ऐसे मिलते रहेंगे ऐसी कामना करता हूँ. आई एम वेरी मच थैंकफुल टू ब्रह्मभट साहब, ऋषि भाई एंड जगदीश भाई फॉर प्रोवाइडिंग दिस अपॉर्चुनिटी. थैंक यू वेरी मच टू ऑल.